दोस्तों ये सेब कोई ज़्यादा मतलब कीमती या वैसा नहीं करने में बहुत अच्छा है। जैसा कि इसका कलर दिख रहा है कि क्या है क्या नहीं, लेकिन काम बिंदास है। तो ये बता दें, ये बहुत अच्छा सिरप है, अबॉट कंपनी का है। ये आपका साल्ट है, चुप नाम से आता है, इसका नाम भी चुप रखा है। खांसी किसी को आती है अगर, तो वो चुप हो जाएगा अगर इसका सेवन करता है तो, ठीक है। और इसमें है ट्रिब्यूटालाइन सल्फेट है, ब्रोमोहेक्सिडिन है, हाइड्रोक्लोराइड और ग्वानिफेरेसिन, ठीक है। तो हम इसका प्रयोग बच्चों में भी कर सकते हैं। जो बच्चे 3 ईयर से ऊपर हैं उनमें करेंगे, और जो बच्चे नीचे उनमें हम दूसरे लेते हैं, ठीक है। तो करीब 3 ईयर से ऊपर बच्चों में, और बड़े तो ले सकते हैं इसको 2 ढक्कन के आसपास, ठीक है। और प्राइस भी रेंज ठीक है, लेकिन काम बहुत दमदार है। यूज़ किया हुआ है, देखा है, काम दमदार है, तो इस्तेमाल कर सकते हैं।